अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे मौजूद साथियों। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल सर्दी का मौसम चल रहा है। बारिश न होने की वजह से खांसी का जो मर्ज़ है बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, सभी इस मसले से गुजर रहे हैं। तो मैं आज आपके सामने खांसी का महान इलाज लेकर आई हूँ। आपने क्या करना है, दिन में किसी वक्त 3 दफ़ा दुरूद शरीफ अव्वल आखिर पढ़कर ला इलाहा इल्लल्लाह 66 बार पढ़कर मरीज़ पर दम कीजिए या पानी पर फूंक मारकर इसको रोज़ाना पिलाएं। ये अमल उस वक्त तक जारी रखें जब तक कि खांसी को मुकम्मल आराम ना आ जाए। इंशाअल्लाह ताला आपको इससे ज़रूर फ़ायदा